रेनॉल्ट की क्यूट। और इसमें क्या है, रेस जैसे स्टार्ट करते रेस बढ़ जाती है, फिर अप डाउन करके रेस कम ज़्यादा होकर गाड़ी बंद हो जाती है। तो इसमें क्या है, चेक कर रहे हैं और कोड आ रहा है इसमें DF1058। और हमें लगा कि इसमें क्या मैनीफोल्ड लीकेज है, तो उसको खोल के चेक कर रहे हैं, क्योंकि एयर ले रही ना, तो एयर बराबर कंट्रोल नहीं हो पा रही इसकी। तो खोलते हैं मैनीफोल्ड, चेक करते हैं। सिंगल आ रहा है, वैसा टूट गया सिंगल कपड़ा खुला रहेगा। निकाल इसको, लेके देखते हैं क्या। ये निकल गया बाहर इसका मैनीफोल्ड। ये पहले कभी गर्म हुआ होगा ना, तो सीधे गर्म होके पिघल गई। तो क्या है, यहाँ से यूज हो रहा है। इसको सेट करके फिर लगाते हैं। ये क्या इसकी सफाई कर ली है। ये सीलू क्या गर्म होके बाहर आएगी ना, तो ये कि इस जगह लूज पड़ गया है, तो इस जगह से हेल ले रही थी। तो इस वजह से क्या रेस अप डाउन हो रही थी, मिसिंग टाइप कर रही थी हल्की सी, और कोड बना रही थी। अब इसको एनाबॉन लगा के फिट करते हैं। और ये साइडों में लग तो नहीं रहा, फिर भी फेविक्विक लगा देंगे हल्की फुल्की। ये क्या है, इसमें फेविक्विक लगा के चिपका रहे हैं। चारों तरफ लगा दिए। और एक जिस जगह ज़्यादा नज़र आएगी उस जगह एनाबॉन लगा देंगे। कई बार जॉइंट में से भी लीकेज होती तो दिक्कत आती है। ये फेविक्विक से चिपका दें इसको चारों तरफ से। अब चेक करते हैं फिट करके क्या पोजीशन आती है। और इसमें भी एनाबॉन लगाएंगे, इसे नया डलने लायक है। बाकी फिर अभी इस टाइम तो करते हैं, चेक करते हैं, फिर डालेंगे नया। ये इसके इंजेक्टर भी निकाल लें, चेक कर रहे हैं इसको। यहाँ से भी कई बार ले लेती है, तो इसमें भी देंगे कंप्लीट। एक इसमें क्या है, बोल्टों के पीछे वाइसर लगा के लगाएंगे तो अच्छे कवर हो जाएगी चारों बोल्टों में। और इंजेक्टरों में भी टेप लगा के रिंगें भी लूज हो रही थी इसकी, तो कई बार यहाँ से भी एयर ले लेती है। और ये वाली शिकायत इससे भी आती है, कई बार पर्दवाल ख़राब हो जाता तो कोड बनता है इसका DF1058 कोड बन जाता है इसका। फिट करते हैं, फिर चेक करते हैं। कर रहे हैं फिटिंग, अंधेरा बहुत हो गया। ये कंप्लीट कर दिया, इनटेक मैनीफोल्ड लगा दिया इसका। अब स्टार्ट करते हैं क्या पोजीशन आती है। स्टार्ट कर। अब ये बिल्कुल साइलेंट हो गई है। पहले हैंडिंग टाइप कर रही थी, रेस कम ज़्यादा हो जाती थी, बंद हो जाती थी। और एक ये बत्ती
एक ये बत्ती आ रही थी इसमें, एक ये बत्ती आ रही है इसकी सेंसर की, सारे सेंसर की है। अब स्कैनर लगा के चेक करते हैं, इसको क्लियर करते हैं कोड को। ले स्कैनर ला दो। ये एयर की प्रॉब्लम थी, तो क्या है, नेप सेंसर मैनेजमेंट नहीं कर पा रहा था, साइड से एयर ले रही थी ना, तो कभी एंडिंग टाइम कर रही थी, रेस बढ़ जाती थी, घट जाती थी, और रेस जैसे स्टार्ट करते बहुत तेज रेस हो जाती थी इसकी। अब स्कैनर लगा के चेक करते हैं। बत्ती आ रही है, क्लियर करेंगे अब इसको। ये जाएंगे इंडिया में, रिनोल्ट, ये एनुअल सिलेक्शन, क्यूट, अब ये क्या मेमोरी में चल गए। अब ये भी क्या स्टार्ट कर रहे हैं, अब इसको क्लियर करते हैं फिर चेक करते हैं। ये नॉर्मल डीटीसी होगी। अब पहले क्या, जैसे इसमें कोड आ रहा था इसका DF1058, सक्सेसफुल, इधर मीटर पर लिखा था। अब स्टार्ट कर रहे हैं, सारी बत्ती आ रही है, ये सब बत्तियाँ चल गई, नॉर्मल होगी। पहले इसमें साइन वाली बत्ती आ रही थी, वो जो वायरिंग की होती है सारे सेंसर की, तो एयर की वजह से आ रही थी, वो एयर डिस्टर्ब हो रही थी इसकी। तो बिल्कुल नॉर्मल होगी गाड़ी, साइलेंट। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और ऐसे छोटे मोटे टॉपिक पे वीडियो मेहनत करते रहते हैं आपके लिए, शाम पड़ेगी। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। रिनोल्ट क्यूड है। तो गाड़ी भी 2 दिन से खड़ी थी, है कहीं से पहले सब चेक कर लिया, थ्रोटल बॉडी सर्विस कर दी, नेप सेंसर साफ कर दिया। और फिर इसको चेक करने का तरीका, जैसे सारे इसके वैक्यूम के पाइप हटा के थ्रोटल बॉडी पे हाथ रख के स्टार्ट करके रखी, तो स्टार्ट हो रही थी, बंद होना चाहिए थी गाड़ी। फिर उसके बाद में लास्ट ऑप्शन अपन ने मैनिफोल्ड इंटेक खोल के उसको रिपेयर किया। थैंक यू। गाड़ी कंप्लीट होगी, बिल्कुल साइलेंट। पहले ये लीकेज होने से क्या, रेस अप डाउन हो रही थी इसकी। और मीटर में बत्ती नॉर्मल, पहले बत्ती आई रही थी, वो क्लियर होगी कंप्लीट। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को।